So the time update is 5:47 p.m. 29 अप्रैल 2019 सोमवार एंड the temperature is 32 degrees Celsius. It's fair. So got done with आन्या का क्लास और अभी जो है आन्या का क्लास 12 तारीख के बाद होगा वापस बिकॉज दे आर गोइंग फॉर अ हॉलीडे इन मलेशिया. दे आर गोइंग आउट फॉर वैकेशन. ओके तो देन अभी मैं आऊँगा लेकिन बेन का क्लास करने के लिए आऊँगा, नॉट आन्या अभी कुछ दिन तक. तो द सेशन वॉज आन्या इज़ ऑब्वियसली डूइंग ग्रेट. शी इज़ ग्रोइंग डे बाय डे. तो अभी मैंने प्लान किया है कि अभी क्या करेंगे ना, विल बी डूइंग दैट विल बी कि एक हम लोग विल मेक दैट आन्या का एक स्टूडियो रिकॉर्डिंग सेशन करेंगे क्योंकि अभी 1 साल से ज़्यादा हो गया. स्टूडियो रिकॉर्डिंग सेशन मतलब कोई भी एक गाना. She is more into Hollywood songs. She don't like to sing Bollywood songs. So she sings English. She don't want to be okay. If I am not wrong, I can't go by this way. But let's see. Road must be under construction only. क्या चालू हुआ क्या ये? अभी नहीं हुआ है ना. तो देखने का कोई फ़ायदा ही नहीं, हमने पूछ ही लिया. तो मुझे याद है कि एक दिन मैं बात कर रहा था कि विस्परिंग फार्म्स इतना बड़ा सोसाइटी है, यहाँ पे 1000 लोग कम से कम रहते हैं. उनके रोड को अच्छे तरीके से अपग्रेड होना चाहिए. एंड फाइनली द रोड गॉट अपग्रेडेड. क्या बात, बहुत ही सही. एंड इनफैक्ट पूरे मुंबई शहर का है. आई मीन इट शुड बी लाइक इट्स मुंबई. कैन यू इमेजिन, इट्स मुंबई. इसको तो मतलब ऐसा रहना चाहिए कि शुड बी सेम एज न्यूयॉर्क. आने वाले वक्त में एक दिन हो जाएगा ऐसा भी. ये पूरे ये देख बच्चे लोग मस्त फुटबॉलम खेलम, इधर ना देखम. थोड़ा घूम के आना पड़ा क्योंकि ऑब्वियसली अभी जो रोड जो है वो बन रहा है. अंदर वन ऑफ अगेन माई ड्रीम का जैगवार. वन डे एक दिन आएगा कि हम जैगवार भी लेगा. एंड आई गेस जैगवार इज़ नॉट दैट एक्सपेंसिव. $40 लाख के आसपास आ जाता है. 40 to 45 के आसपास, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. दिस इज सम सॉर्ट ऑफ पार्क. लेकिन मुझे इधर आके भी एक्सप्लोर करना है. एंड मैं इतने दिन से अभी लगभग 2 साल से इधर आ रहा हूँ. इनफैक्ट मोर देन 2 years. What I can say कि लोखंडवाला is a very good area. लोखंडवाला is a good area in कांदीवली, and Whispering Palms is a good area where you can stay. In fact, ठाकुर village is a very good area. देखा जाए तो सारा एरिया अच्छा ही है यार. मुंबई is a good city. ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर चीज़ है जो मतलब अच्छा है बुरा है. It's absolutely great. Wow. and इन्होंने 4 मतलब स्पेशल डिजिट XE20D. आई एम टॉकिंग अबाउट द कार. द नंबर ऑफ दिस कार इज 4. तो क्या होता है ना कि आप अगर अपने मनपसंद का नंबर लेते हैं अपने गाड़ी का तो यू हैव टू पे एक्स्ट्रा. एंड जितना कम डिजिट लोगे उतना ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है. यस लेट्स सी मेरा लकी डिजिट क्या होता है. मैं जब भी BMW, ऑडी, मर्सिडीज़ या जैगवार या सब जो जितने भी गाड़ी लूँगा आने वाले वक्त में उसका एक ही डिजिट का नंबर रखेंगे जो भी रखेंगे. यस तो बहुत सारे सपने हैं
लेकिन हम सिर्फ सपने देख रहे हैं, ठीक है, पूरा करेंगे उसको ईश्वर। क्योंकि ट्रस्ट मी गाइस, वट एवर लाइफ आई एम लिविंग, आई एम सो फॉर्चुनेट एंड आई एम सो थैंकफुल टू ऑलमाइटी कि मतलब उन्होंने मुझे इतना अच्छा ज़िंदगी दिया है। एंड आई थिंक दिस इज़ द न्यू ब्रेकर विच इज़ नॉट बैड, कि मतलब आई एम सो थैंकफुल टू ऑलमाइटी फॉर गिविंग मी सच ब्यूटीफुल लाइफ। एंड ट्रस्ट मी, दिस बुलेट इज़ सो लकी फॉर मी। आई रिमेंबर पहले पिताजी पैसा दिया करते थे ऑब्वियसली, हर मतलब मैं कोई सक्सेसफुल या मैं मतलब इसी तरीके से तो हूँ नहीं ऑब्वियसली। मैं यहाँ तक हूँ तो वो उसका रीज़न सिर्फ हमारे माता पिता जी हैं। पिताजी ने हमेशा मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट किया, माताजी ने हमेशा मुझे ब्लेसिंग्स दिया, एंड देन गॉड। तो दैट वाज 2000 दिस इज़ 19 राइट, तो 18 17 16, हाँ दैट वाज 2016। ओके 2016 के जनवरी में आई थिंक कुछ ऐसा हुआ था कि जनवरी या फ़ैब में कोई एक महीने जो है पिताजी ने जो मंथली एक्सपेंस देते थे वो उन्होंने नहीं दिया था, और मैंने एक महीने जो है घर चला लिया था। एंड एक मई को हमारे दादाजी का जो है पुण्य मतलब पुण्यतिथि है वो 1 मई को, जो अभी ऑब्वियसली परसों आ रहा है। तो इस गाड़ी को मुंबई आए हुए 3 साल हो जाएगा। तो आई रिमेंबर दैट टाइम आई वाज, जब ये बुलेट आई थी तो दैट टाइम आई जस्ट इनिशिएटेड अर्निंग। सो दैट वाज मार्च एंड अप्रैल, फरवरी मार्च अप्रैल 2-3 महीने थे, मुझे कुछ पैसे आने लगे थे तब, जैसे 50,000 महीने का, 50,000 या 60,000 जैसा कुछ आना शुरू हो गया था दैट टाइम, दैट वाज द टाइम। एंड ये बुलेट आने के बाद ट्रस्ट मी, इस तरीके से इतने अच्छे तरीके से मतलब दिस बुलेट आई कंसिडर दिस एज अ वेरी लकी थिंग। 2016 से 17 देन आई स्टार्टेड ग्रोइंग, फिर जो है सिर्फ ग्रो ही हुआ। तो वो 16 था, 18 हाँ, तो वो 16 था। 16 के मई में बुलेट आया, मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर एंड नवंबर, मतलब 7 महीने तक जो हमारा इनकम का रेशियो रहा था वो 60,000 70,000 50,000 60,000 70,000 80,000 ऐसा जाता था। फिर 2016 के दिसंबर से हमारा जो ग्राफ है वो 1 लाख अबव हो गया मंथली इनकम का, एंड 17-18 ऐसा ही रहा, 1 लाख 1.5 लाख 2 लाख। ओके, एंड फिर 18 से तो इट्स लाइक और डबल हो गया, अभी लगभग 3 लाख जैसे का मंथली चल रहा है कम से कम, क्योंकि अभी तो मेरा खर्च ही 1.5 लाख जैसा हो गया मंथली। तो दैट इज़ व्हाट आई एम सेइंग कि दिस बुलेट, इससे मैं मतलब क्लासेस लेने आता था, क्लासेस लेने जाता था बहुत जगह, जैसे नरीमन पॉइंट तक जाता था। तो दिस बुलेट इज़ लाइक वेरी वेरी स्पेशल एंड वेरी वेरी प्राइसलेस फॉर मी, एंड दिस इज़ जस्ट what I will say, this is just a magic. This is my dad's bullet. Papa was about to sell it, but मैंने पिताजी को इंसिस्ट किया कि पिताजी प्लीज़ आप इसको मत बेचिए। ये बुलेट कहीं ना कहीं तो पड़ा हुआ था, फिर थोड़ा बहुत ठीक ठाक हुआ, फिर फाइनली पिताजी ने इसको भेजा, फिर मैं इसको ठीक करवाया। मैं बुलेट को ठीक करवाने में ऑलमोस्ट ₹1,00,000 जैसा खर्च किया। Yes guys, more than ₹1,00,000. So that is how it's standing and it's working in a great smooth way. And then 2017 में, 2016 में ये आया मई में, और 2017 के जुलाई में और आई गॉट द कार। ओके, 2017 के जुलाई में आई गॉट द कार फ्रॉम अपना हमारे होम टाउन बांका से। एंड फिर 18 में मैंने खुद का हार्ले लिया 18 के अगस्त में, इट वॉज 9th अगस्त इफ आई एम नॉट रॉन्ग। तो इस
इस तरीके से सो दैट्स व्हाई आई से कि कितना रीज़न है मतलब। एंड आई स्टार्टेड माई अकेडमी फ्रॉम माई होम, जहाँ मैं अभी रह रहा हूँ उस जगह से स्टार्ट हुआ। तो इट फील्स रियली सो ग्रेट। और गाइस मैं ये आप लोगों से इसलिए शेयर कर रहा हूँ ताकि मैं बस ये बता पाऊँ कि आप बस काम करते रहो, है ना। ईश्वर का खुद का ही कुछ प्लानिंग रहता है। आप बस दिल से काम करो, मेहनत करो, सच्चा बन के रहो, तो सच्चाई से आप आगे बढ़ोगे। एंड आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू, मैं इससे स्टोरी शेयर कर रहा हूँ। देखो मैं कोई शाहरुख खान या सलमान खान तो नहीं हूँ जिसको कि पूरा दुनिया सुन रहा है आज के वक्त में, पता नहीं कल क्या होगा। लेकिन आज ये ब्लॉग जितने लोग भी देख रहे हैं उनको मैं ये बताना चाहूँगा कि लव योर लाइफ, है ना, रेस्पेक्ट योर लाइफ। एंड दैट्स व्हाट आई ऑलवेज से यार कि यू शुड बी वेरी मच थैंकफुल टू ऑलमाइटी फॉर वॉट एवर यू हैव इन योर लाइफ। यस, यू शुड बी वेरी थैंकफुल। क्योंकि क्या है यार, आपके ज़िंदगी में जो कुछ भी है, जैसे मैंने एक बुलेट का ही स्टोरी बताया, ठीक है। या बुलेट जब ये लेने गए थे तो आई वॉज वेरी स्मॉल, राइट, आई रिमेंबर द तो मैं पिताजी को ऐसे पीछे बैठ के ऐसे जैसे बच्चे लोग पकड़ते हैं पेट पकड़ के ऐसा ऐसा मस्त ऐसा पकड़ के। एंड तो वो सारी मेमोरीज़ है। और तो अपने लाइफ के हर एक दिन को बेसिकली नेवर अंडरस्टिमेट योर लाइफ, लव योर लाइफ एंड ट्रस्ट मी, योर लाइफ इज़ बेटर देन एनी मूवी ऑफ व्हाट एग्जिस्ट। मतलब मैं किसी के मूवी या कोई मूवी को मैं बुरा नहीं कह रहा, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि सिर्फ मूवी ही अच्छा नहीं है, आपका लाइफ भी बहुत अच्छा है। सो माई पर्पज़ टुवर्ड्स मतलब मेकिंग दिस ब्लॉग और व्हाई आई एम डूइंग ब्लॉगिंग एंड शेयरिंग माई लाइफ इज़ जस्ट कि एवरीवन्स लाइफ इज़ ग्रेट। ऑल ऑफ यू कैन बेसिकली डू वॉट एवर यू वॉन्ट इन योर लाइफ। बस आप यू शुड स्टार्ट लविंग योर लाइफ, you should start like whatever you have, है ना, in your life you should be so much thankful to it। and आप देखिए अडानी का कंस्ट्रक्शन बहुत ही अद्भुत तरीके से चल रहा है। तो आप जब अपने लाइफ को अच्छे तरीके से जब आप रेस्पेक्ट करना शुरू करेंगे, राइट, तो जो है चीज़ें मिरेकल होंगी, राइट। दैट्स व्हाई आई से लव योर लाइफ। और देखिए इस तरीके से हम ट्रैफिक में निकलते हैं। तो ये सिर्फ इसी बाइक के साथ हो सकता है, हार्ले के साथ इतने कम स्पेस में नहीं हो पाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली उसका जो एरिया है ना थोड़ा सा उनको ज़्यादा चाहिए होता है। एंड अभी 30 सेकंड का ये सिग्नल है। एंड ट्रस्ट मी गाइस, दिस मॉल हैज़ अ डिफरेंट स्टोरी। सो इस मॉल ओबराय मॉल में ही हमारी बहन और हमारे जीजा जी पहली बार मिले। और आज वो लोग मतलब आज वो तो हमारे जीजा जी ही हैं। तो और इस मॉल में इससे बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई कहानी है। इसी मॉल से मैंने अपने घर का मोस्ट ऑफ द चीज़ लिया है, जैसे टेलीविज़न, लैपटॉप, एक्वागार्ड्स, बहुत सारी चीज़ें, एसीज़। एंड गोरेगांव, ट्रस्ट मी गाइस, गोरेगांव इज़ लाइक फॉर मी अब ऐसा लगने लगा है कि ना ही सिर्फ घर, ये पूरा ये सड़क, ये हर एक चीज़ जो है वो मेरा आई जस्ट से कि इट्स जस्ट माई लाइफ, मतलब इट्स माई होम। आई फील लाइक गोरेगांव इज़ लाइक सो, आई गेट सो टच्ड एंड आई गेट सो इमोशनल। एंड जब से मैं मुंबई आया हूँ तब से मैं गोरेगांव में ही रह रहा हूँ। सिर्फ लगभग 1-2 महीने के लिए मैं अंधेरी वेस्ट में रहा था। उसके बाद से जो है मैं गोरेगांव में ही रह रहा हूँ। आज लगभग ऑलमोस्ट अभी 29 जुलाई को जो है 2011 को मैं आया था, तो 8 साल हो जाएंगे। ऑलमोस्ट 8 साल से मैं गोरेगांव में रह रहा हूँ। और पता नहीं, सच में पता नहीं चल रहा है कि कैसे इस तरीके से वक्त बदल गया। मैं जब आया था मुंबई, आई वॉज जस्ट 17 ईयर्स ओल्ड। एंड ऑल आई वॉन्ट टू से इज़ कि यार गॉड इज़ लिटरली, क्या मतलब, ईश्वर, थैंक यू सो मच गॉड फॉर एवरीथिंग, इतना अच्छा ज़िंदगी देने के लिए एंड प्रेरणा देने के लिए कि मैं मेहनत कर पा रहा हूँ। आज अगर मैं ये ब्लॉग बना रहा हूँ गाइज, तो मैं बस ये अपने हर एक दिन के हर एक मोमेंट को बस एक रिकॉर्ड करना चाहता हूँ। और मैं अपने ज़िंदगी को, मतलब मैं अपने ज़िंदगी के दिन को
जो भी आज का दिन है उसको मैं मरते दम तक के लिए कैद कर देना चाहता हूँ। और इनफैक्ट उसके बाद भी मतलब ये व्लॉग को लोग जो है मेरे ना रहने के बाद भी लोग देख पाएंगे। एंड आई होप कि अगर आप में से 4, 5, 7 लोग भी अगर इससे कुछ सीख पाते हैं, या 10 लोग भी अगर हमारे ज़िंदगी से प्रेरित हो पाते हैं। मैं बस एक छोटा सा चीज़ आप लोगों को प्रेरणा देना चाहूँगा या इंस्पायर करना चाहूँगा कि आप बस खुद के ज़िंदगी को पहले आप प्यार करना सीखो। यूजुअली लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं कि यार मेरा ज़िंदगी क्या है, लेकिन ऐसा नहीं है गाइस। जो आपका स्टोरी है, दैट स्टोरी इज़ अ डिवाइन थिंग। एंड चाहे वो उसमें दुखित चीज़ हो या हंसने वाली चीज़ हो या खुशी वाली चीज़ हो, योर लाइफ, यू शुड लव योर लाइफ फर्स्ट थिंग, एंड यू शुड बी थैंकफुल टू ऑलमाइटी जो कुछ भी ईश्वर ने दिया है। क्योंकि देखिए जो भी है आज आपके पास ज़िंदगी है, आप ये वीडियो देख पा रहे हैं, राइट। इससे बड़ी चीज़ और क्या हो सकती है। ईश्वर को हमेशा धन्यवाद बोलिए और हर एक दिन खुद को बेहतर बनाने का सोचिए। So if you will try working in creating yourself better, so that will be like something which will be in your control. Usually what happens, people try to change someone else, right? तो अगर हम अपने ज़िंदगी में अगर हम खुद को सिर्फ बेहतर बनाने का सोचें, if we work on ourselves, जैसे मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं ब्लॉग करूँ, मोटो ब्लॉग करूँ, ओके। एंड मैं गेम खेल रहा हूँ, तो पिछले 36 दिन से 37 दिन से आज 37 दिन है आई गेस, लगभग 40 दिन से मैं गेम खेल रहा हूँ। तो मैं गेम में बेहतर होना चाह रहा हूँ। मैं लगभग 4 महीने से डेली ब्लॉगिंग कर रहा हूँ, तो मैं उसमें बेहतर होना चाह रहा हूँ, राइट। मैं ऑलमोस्ट 200 गाने जो हैं गा चुका हूँ। तो मैं आई नो कि आई एम नॉट 110% परफेक्ट, सो आई जस्ट वांट टू इम्प्रूव माई सेल्फ। तो अगर आप कोई भी एक चीज़ अपने ज़िंदगी में चूज़ करते हैं और अगर आप खुद को समय दे रहे हैं और अगर आप खुद को सिर्फ इम्प्रूव करने के लिए समय दे रहे हैं, तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि आपका लाइफ कितना सही होगा। तो आप खुद को जिस दिन बेहतर बना लेंगे, 110% परफेक्ट बना लेंगे, उस दिन द मैजिक विल हैपन फॉर श्योर। दिस इज़ एश्योर्ड थिंग, दिस इज़ 110% एश्योर्ड थिंग। बस वर्क फॉर योर सेल्फ। जो भी आपका सपना है उस पर आप बस मेहनत करें, क्योंकि कल का जो गोरेगांव टू आपका कांदीवली टू गोरेगांव का जो था, उसको मैंने थोड़ा म्यूट रखा था। तो आज मैंने सोचा कि आपसे खुल के बात करें, राइट। एक्चुअली मेरे दिमाग में अभी आइडिया आ रहा है कि मैं पूरा स्टोरी भी अपना शेयर कर सकता हूँ आपको। whenever I go to Kandivali and come back, so while driving I would like to share my story on the motor vlog, but for that I'll be putting the good mic on it. गुड माइक मतलब मेरे पास है यार, 4-5 महीने पहले ख़रीद लिया, लेकिन अभी तक सेटअप ही नहीं किया। जैसे लाइक अभी देखो ये ईश्वर का क्या अभी मानना है, ईश्वर क्या कर रहे हैं। होपफुली मैं आज सेटअप कर पाऊँ, ये मैं 1000 बार बोल चुका हूँ ऐसा, बट लेट्स सी। अच्छा, आज इलेक्शन का छुट्टी नहीं है क्या? काफ़ी सारे लोग हैं इधर। सो आई हैव रीच्ड। तो ये व्लॉग जो है हम गोरेगांव टू कांदीवली टू गोरेगांव यहाँ पर समाप्त होता है 6:06 PM 29 अप्रैल 2019 सोमवार। एंड द टेम्परेचर इज़ 31 डिग्री सेल्सियस, इट्स फेयर। सो आई विल बी स्टार्टिंग द क्लास। ये रहे हमारे जनाब। चल।